कहानी में एक चिली मिर्च और एक बंदर की दोस्ती के बारे में बताया गया है। बंदर चिली मिर्च की ओर उत्सुकता से उतरता है, उसकी आंखों में जिज्ञासा है। बंदर चिली मिर्च को हवा में उछालता है और पेड़ों के बीच हंसी गूंजती है। बंदर और चिली मिर्च एक बड़े पत्थर पर बैठकर कहानियां साझा करते हैं, जबकि आसपास तितलियां उड़ती हैं। बंदर गहरे विचार में है। चिली मिर्च को करीब रखकर सूर्यास्त की ओर देखता है, जो आसमान को नारंगी और गुलाबी रंगों में रंग रहा है।